जैसे ही इसका फ़ैन ऑन होगा तो ये आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाएगी। ये चेक करें, देख रहे हैं ये काफ़ी फ़ैन की आवाज़ आ रही है। तो इसको ओपन करते हैं और फ़ैन इसका जो है ना चेंज करेंगे। इसको शट डाउन कर लेते हैं अभी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, अल्लाह के फ़ज़ल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, डेल लैटिट्यूड E6420 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसको जब टर्निंग ऑन करते हैं, ये पावर ऑन की है मैंने इसको, तो ये फ़ैन की जो है ना इसकी आवाज़ आती है काफ़ी। तो ये पावर ऑन की है, अभी डिस्प्ले वगैरह इसका ये चेक करें शो हुआ है। तो जैसे ही फ़ैन इसका रन होगा तो इसकी आवाज़ आएगी काफ़ी। ये चेक करवाते हैं आपको। ये पावर ऑन हो गया। जैसे ही इसका फ़ैन ऑन होगा तो ये आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाएगी। ये चेक करें, देख रहे हैं ये काफ़ी फ़ैन की आवाज़ आ रही है। तो इसको ओपन करते हैं और फ़ैन इसका जो है ना चेंज करेंगे। इसको शट डाउन कर लेते हैं अभी। ऑफ हो गया। ये बैटरी इसकी उतारेंगे सबसे पहले। बैक से अभी इसके टोटल स्क्रू ओपन करते हैं। तो ये डीवीडी निकालेंगे बाहर इसके पहले। ये अभी हार्ड डिस्क निकाल लेते हैं बाहर। अच्छा, ये बैक कवर ओपन हो गया। ये इसका आ गया है फ़ैन हमारे सामने। ये फ़ैन ओपन करेंगे, ये मुकम्मल हीट सिंक ही निकलेगा बाहर। ये हीट सिंक आ गया बाहर। तो फ़ैन चेक कर लेंगे। फ़ैन तो तकरीबन ठीक है। मेरे ख्याल से ये कवर इसके नीचे आया था, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम कर रहा था। ठीक है, बाकी इसकी पेस्टिंग वगैरह हुई है, पेस्ट बिल्कुल ओके है। तो ये कवर आ गया था इसके नीचे, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा था फ़ैन का, यानी कि नहीं है कोई भी प्रॉब्लम। तो इसकी ज़रा सफाई कर लेंगे, सफाई करके फिर इसको ज़रा पैक करते हैं। साफ हो गया। अब इसको पैक करते हैं, स्क्रू लगाते हैं। अच्छा, तो ये बैटरी इसकी प्लग इन की है।
इसको ऑन करते हैं। ये पावर ऑन हो गया। ये फ़ैन जब चलेगा तो फिर चेक होगा कि प्रॉब्लम तो नहीं है ऐसे में। अब अडाप्टर प्लग इन कर लेते हैं ज़रा। अच्छी चेक करिए, फ़ैन बिल्कुल रन हो रहा है अब, बिल्कुल ओके है। तो फ़ैन के नीचे जो है ना वो कागज़ वगैरह आ गया था जिसका टुकड़ा, जिसकी वजह से इशू आ रहा था। बाकी बिल्कुल ओके है। अभी इसको पैक कर लेंगे। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।